क्या तुमने कभी सोचा है कि 100 टन से भी ज्यादा वजन होने के बाद भी ये प्लेन हवा में कैसे उड़ जाते हैं? और अगर तुम्हें लग रहा होगा इंजन की वजह से, तो तुम गलत हो, क्योंकि इंजन का काम सिर्फ प्लेन को स्पीड देना होता है। तो फिर उड़ता कैसे है, चलो बताता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर तुम कोई पायलट नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो देखो, प्लेन हवा में अपने पंखों की डिजाइन की वजह से उड़ता है। प्लेन के पंख ऊपर से कर्व्ड और नीचे से ऐसे फ्लैट होते हैं, जिसके कारण पंख के नीचे का प्रेशर हाई और ऊपर का कम हो जाता है, और नीचे का हाई प्रेशर पंखों को ऊपर लिफ्ट करता है। बस इसी फोर्स के कारण प्लेन हवा में